إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تمام قسم کی تعریفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے خاص ہیں لا تعداد درود و سلام ہو آقا دو جہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدسہ پر. مختصر حمد و ثنا کے بعد معزز سامعین حضرات, انسان کی زندگی ایک مسلسل کوشش, ایک مسلسل جستجو, ایک مسلسل محنت پر مبنی ہے. جب تک انسان کی زندگی میں تحریک رہتی ہے, حرکت رہتی ہے, جستجو رہتی ہے, سفر رہتا ہے, تو انسان زندہ تصور کیا جاتا ہے, اور جیسے ہی یہ حرکت اور جستجو ختم ہو جاتی ہے تو انسان کو مردہ ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے. پھر اس کو اس دنیا میں رہنے کا, اس معاشرے میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. جب تک یہ دل حرکت کر رہا ہے, اس دل کی محنت چل رہی ہے, تو انسان زندہ ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں, یا ایوہ الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ. اے انسان, بلا شبہ تو اپنے رب کی طرف, کادح الی ربک, ایک انتھک محنت کرنے والا ہے, مسلسل اپنے رب کی طرف بڑھنے والا ہے. کدحا, تو وہ محنت, وہ جستجو کرتا رہتا ہے, ہر ایک ایک قدم آگے لیتا چلتا ہے. فملاقیہ, جب وہ محنت, وہ جستجو اپنے مقام پر پہنچتی ہے, تو وہاں پر بھی تیری اپنے رب سے ملاقات ہوتی ہے, تو اپنے رب کو پا لیتا ہے. ایک انسان کے جسم کو زندہ رکھنے کے لیے دل کی جستجو اور دل کی محنت کس قدر ہے کہ اسے مسلسل 24 گھنٹے دھڑکنا پڑتا ہے. اگر یہ دل دھڑکنا بند کر دے تو انسان کا جسم ختم ہو جائے. اور ایک انسان کی روح کو زندہ رکھنے کے لیے وہ محنت ہے جو انسان کو خود کر. اس لیے حدیث مبارکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. ایک وہ انسان جو مسلسل اپنے رب کو یاد رکھتا ہے, اپنے رب کا ذکر رکھتا کرتا ہے, اور ایک وہ جو نہیں کرتا. كمثل الحي والميت, دونوں کی مثال ایسے ہی ہے جیسے ایک زندہ ہے اور ایک مردہ ہے. تو اللہ کی طرف بڑھتے رہنے سے انسان کی روح کی طرح تازگی رہتی ہے, انسان کی روح زندہ رہتی ہے, اور جب انسان اللہ کی طرف بڑھنا بند کر دیتا ہے تو اس کی روح مردہ ہو جاتی ہے. جب روح مردہ ہو جاتی ہے پھر اس کا اثر کیا ہوتا ہے, اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ انسان کے دل کے اوپر قرآن اثر کرنا بند کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکذبون. بلا شبہ ان کے دل زنگ آلود ہو چکے ہیں, دلوں کے اوپر زنگ آ چکا ہے بسبب اس کے جو وہ کرتے ہیں. آج اوور آل ہم اپنی سوسائٹی کا جائزہ لیں, اپنے معاشرے کا, یا اٹ سیلف میں اپنی ذات کا جائزہ لوں. رمضان المبارک کا مہینہ, یہ تقویٰ کا مہینہ, یہ تزکیہ کا مہینہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. ایمان والو, تم پر روزے فرض کیے جیسے تم سے پہلوں پر فرض کیے, لعلکم تتقون, تاکہ تم تقویٰ اختیار کرو. تو روزہ ایک فارمولہ ہے جس کا ذکر اللہ نے قرآن میں فرما دیا کہ یہاں سے آپ نے روزہ رکھنا ہے, اور جیسے ہی آپ نے افطاری کرنی ہے تو آپ الٹیمیٹلی اپنی روح کے اعتبار سے تقوی کے ایک پہلو کو اوپر چڑھ چکے ہوں گے. ایک روزہ رکھا, ایک سٹیپ تقوی میں آگے چلے گئے.
अगला रोजा रखा, एक और स्टेप तकवे में आगे चले गए, एक और रोजा रखा, फिर तकवे में आगे चले गए। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि मैं रमजान मुबारक के रोजे भी रखता हूँ और कई सालों से रख रहा हूँ, मेरी जिंदगी में 20 रमजान आए, 30 रमजान आए, 40 रमजान गुजर गए, रोजे मैं रखता रहा, लेकिन रोजा रखने के बाद उसका जो पर्पस था, उसका जो असर था मेरी रूह के ऊपर, वो नहीं हो पा रहा। कुरान की तिलावत भी करता हूँ मैं, शायद रमजान मुबारक में मैं मेरा हदफ हो कि मैंने एक कुरान ख़त्म करना है, मैंने दो करने हैं, मैंने तीन ख़त्म करने हैं। कुरान की तिलावत सुनता भी हूँ, तरावी में भी सुनता हूँ। इतना अज़ीम अमल रसूलल्लाह ने फरमाया, मन क़ामा रमज़ान ईमान व इहतिसाबन कुतिब गुफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़म्बिही, जिसने रमज़ान मुबारक का क़याम ईमान और एहतसाब की हालत में किया, अल्लाह ताला उसके पिछले तमाम गुनाहों को बख्श दे। लेकिन वो कुरान असर नहीं कर रहा मेरे दिल के ऊपर। कुरान वो किताब हिदायत, वो किताब जिसने जिसके एक एक लफ्ज़ के अंदर पूरी पूरी उम्मतों की तकदीर बदलने की का पोटेंशियल है, लेकिन वो एक मेरी रूह को नहीं बदल पा रहा। आम दिनों के अंदर मैं नमाज पढ़ता हूँ, अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्ना सलात तनहा अनिल फहशाई वल मुनकर, हर एक नमाज आपको एक स्टेप आगे लेके जाती है, आपकी रूह की ज़िंदगी है, रूह की हयात है, लेकिन नहीं, रूह के ऊपर असर नहीं हो पा रहा। मसला कहाँ पर आ रहा है? मैं नमाज़ें पढ़ता जा रहा हूँ, रोज़े रखता जा रहा हूँ, सारी चीज़ें चल रही हैं, लेकिन चेंज नहीं आ पा रहा, तब्दीली नहीं आ पा रही, रूह को सुकून नहीं मिल पा रहा, दिल को सुकून नहीं मिल पा रहा, क्लैरिटी नहीं हो पा रही, रास्ता वाज़े नहीं हो पा रहा, मैं किसी चीज़ को इख्तियार नहीं कर पा रहा, ज़िंदगी में जो अटल फैसला लेना है मैं वो नहीं ले पा रहा। नमाज़ें, ये रोज़े इंसान की ज़िंदगी को वाज़े करते हैं। तो प्रॉब्लम हमारी असल कोर के अंदर है, हम अपनी कोर के ऊपर काम नहीं करते और ऊपर ऊपर से कोशिश करते हैं कि चीज़ों को ठीक कर लिया जाए। जब तक मसले की असल जड़ तक नहीं पहुंचेंगे, जब तक मर्ज की जड़ तक नहीं पहुंचेंगे, उसकी जड़ को ख़त्म नहीं करेंगे, उस वक्त तक ज़ाहरी एतबार से, ऊपर के एतबार से इंसान कॉस्टोमेटिक हद तक चेंजिंग्स करता रहे, कोई फ़र्क नहीं आता। वो कुछ अरसे तक आपको लगेगा कि शायद उसका असर है, इसलिए हम देखते हैं कि रमज़ान मुबारक में बाज़ औक़ात ज़ाहरी एतबार से वो एक कॉस्मेटिक चेंज हमारी पर्सनैलिटी में आ जाता है, लेकिन जैसे ही ख़त्म होता है, साथ ही वो बिल्डिंग की उसकी बेस नहीं होती, वो धड़म करके नीचे गिर जाती है। वो कोर क्या है? अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, रोज़ा किसके अंदर, किसकी रूह के अंदर तकवा लेके आएगा? जिसके दिल में ईमान है। सुल्लाने फरमाए, मन कामा रमजान ईमानन, जिसने रमजान मुबारक का क्याम ईमान की हालत में किया, हालत ईमान के अंदर उसकी कोर स्ट्रॉन्ग थी, कोर के ऊपर काम हुआ हुआ था, उसको उसका रिजल्ट मिलेगा, उसको नतीजा मिलेगा, वो उससे लुत्फ अंदोज हो सकेगा। वरना रसूल्ला ने फरमाया, रुब्बा साइमिन लैसा लहु मिन सियामिही इल्लल जू वल अच्छ, वरना अक्सर रोजेदार तो ऐसे ही होते हैं जिनको उनके रोजे में सवाए भूख और प्यास बर्दाश्त करने के और कुछ नहीं मिलता। अपनी रूह को, अपने इनर सेल्फ को इम्प्रूव नहीं कर पाते। नमाज के बारे में भी ऐसे ही फरमाया रसूल्ला ने, कितने नमाजी ऐसे हैं जो नमाज पढ़ते हैं, सलाम फेरते हैं, उनकी नमाज उनके मुंह पे दे मार दी जाती है। हमारे यहाँ दीन एक रिवाज बन गया है। ओवरऑल एज अ नेशन हमारा काम खाना पूरी करने का होता है, आई हैव टू गो, मुझे जाना है, जैसे अपना अल्लाह ताला की बारगाह में ये फुलफिल कर सकूँ कि अल्लाह मैं नमाज पढ़ने आया था, ये मैंने अपनी हाजिरी लगवा दी है, अल्लाह मैंने रोजे रखे थे, ये मेरा चेक बॉक्स फिल हो गया हुआ, बस काम हो गया मेरा। अपना बोझ उतारने के लिए आते हैं। सो ईमान की कोर को समझना होगा, ईमान की कोर क्या है। वैसे तो आमतौर पर आर्टिकल ऑफ फेथ हमारे बच्चों को पढ़ाए जाते हैं, 6 पिलर्स ऑफ ईमान, जिसमें है अल्लाह पर ईमान, रसूलों पर ईमान, एंड देन जो जो 6 अरकान हैं। लेकिन इससे बढ़ के उलमा फरमाते हैं, मुकव्विनातुल ईमान, ईमान की जो तकवीन है, ईमान की जो बनावट है, वो बुनियादी तौर पर 3 चीज़ों पर है। इकरारुम बिल लिसान, व तस्दीकुम बिल कल्ब, व अमलुम बिल जवारिह, ज़ुबान से इकरार, दिल से तस्दीक, और अमल के ज़रिए से उसको वाज़े करना। इसको मैं बहुत ही आम अंदाज के अंदर आपके सामने पेश करता हूँ कि ये तीनों चीज़ें कैसे मिलती हैं इंसान के इनर सेल्फ के अंदर, उसका ईमान पुख्ता होता है। उमूमी तौर पर ईमान जो है वो अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है,
अगर इसको हम इसका माना उर्दू के अंदर करें तो यकीन होगा, और इंग्लिश में इसको हम फेथ कहते हैं या बिलीव कहते हैं। सो किसी भी चीज़ के ऊपर मेरा यकीन होना, मेरा बिलीव होना, मेरा फेथ होना ईमान कहलाता है। मिसाल के तौर पे एक सिनेरियो ज्यूम करते हैं, आप एक मजलिस में बैठे हैं, उस मजलिस में आपके कोई बड़े वालिद साहब बुजुर्ग मौजूद हैं, अब उर्दू में कहेंगे कि आपका यकीन है कि वो आपको देख रहे हैं, इंग्लिश में कहेंगे आपका बिलीव है, यू बिलीव ऑन इट कि वो आपको देख रहे हैं, और अरबी में कहेंगे आपका ईमान है कि वो आपको देख रहे हैं। अब ईमान का फौरी तौर पर जो असर होता है वो आपके अमल में होता है। अमल पे असर क्या होगा कि आप उस मजलिस के अंदर कोई बुरी हरकत नहीं करेंगे। लिखा होता है ना कैमरे की आंख आपको देख रही है, क्यों लिखा होता है, इंसान मुहतात हो जाता है, फौरी तौर पर उसके अंदर तकवा आ जाता है, लुक जाता है उसी वक्त। आप सिग्नल पे खड़े हैं, सामने सार्जेंट नजर आ रहा है, रेड लाइट है, कोई इंसान उसको क्रॉस नहीं करता, तकवा है, रुका हुआ है, क्यों, क्योंकि नजर आ रहा है ना, ईमान है कि वो देख रहा है, जैसे रेड लाइट क्रॉस की साथ ही चलान हो जाएगा। कि जितना ईमान, जितना यकीन, जितना बिलीव मेरा इस बात पर है कि वो सार्जेंट मुझे देख रहा है, मेरे बुजुर्ग मुझे देख रहे हैं, वो कैमरे की निगाह मुझे देख रही है, क्या इसी तरह से इतना ही ईमान और यकीन मेरा इस बात पर है कि अल्लाह सुबहानहू व तआला की ज़ात मुझे देख रही है। क्या कभी मैंने उसको इस तरह से अपने साथ फील करने की कोशिश की है? और रोज़ा ये एक ऐसा अमल है जो आपके ईमान को बूस्ट करने के लिए, रोजे से बढ़ के कोई ईमान बूस्टर अमल नहीं हो सकता। रोज़ा एक ऐसी वाहिद इबादत है जिसका इल्म आपके और अल्लाह के अलावा किसी और को नहीं है। नमाज का वक्त है, फजर की नमाज का वक्त है, यहाँ पे मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए आए हैं, हमें पता है कि यार ये लोग नमाज पढ़ने के लिए हैं। जो बंदा नमाज पढ़ने के लिए नहीं आया, आपको पता चल जाएगा फौरी। अजान का वक्त हुआ, मस्जिद में कोई उठ के नहीं गया, नमाज नहीं पढ़ी, पता चल जाएगा ये बंदा नमाज नहीं पढ़ रहा। किसी ने आपके सामने सदका ज़कात दिया तो पता चल जाएगा ये इंसान जो है इसने ज़कात दे दी, इसने सदका दे दिया, सदका करने वाला है। लेकिन किसी इंसान के जाहिर को देख के आप इस बात का अंदाज़ा नहीं कर सकते कि क्या इंसान, किसी इंसान का रोज़ा है या नहीं है। ये खालिस अल्लाह सुबहान व तआला के लिए अमल है कि एक इंसान गर्मी के मौसम के अंदर नहाने के लिए गया और वो पानी उसके जो है वो सर से होता, वो उसके होंठों से टकराया, और उसने अगर एक घूंट अपने गले से नीचे उतार लिया, क्या कायनात में कोई एक कोई ऐसी हस्ती है अल्लाह सुबहान व तआला के अलावा जिसको इस बात का इल्म हो सके कि वह आपने घूंट अपने गले से उतार लिया? ये आपके और अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। आप छुप के अपने रोजे को खत्म करना चाहें और प्रिटेंड करें कि आपका रोजा है, अब आपका रोजा ना हो, कोई कोई कायनात की हस्ती, कोई कोई टेक्नोलॉजी, कोई मशीनरी, कोई टेस्ट आपको नहीं पकड़ सकता। तो एक इंसान सारा दिन सिर्फ और सिर्फ इस वजह से रुकता है कि अल्लाह देख रहा है। अब वो पानी का घूंट नहीं लेके जा रहे, क्यों? आपके माइंड में कि अगर लोग तो नहीं देख रहे, अल्लाह तो देख रहा है। तो रोजे के जरिए से अल्लाह सुबहानहु व तआला बुनियादी तौर पर इंसान को इस बात को बावर करवाना चाहते हैं, उसके ईमान को मजबूत करवाना चाहते हैं। ये जो अल्लाह का देख रहे हैं, ये जो देखने की फीलिंग है, ये जो एहसास है, ये इंसान की जात के अंदर, इंसान के करेक्टर के अंदर इस तरह से इनकलकेट हो जाए कि जिंदगी के अंदर जब भी कोई काम करने लगे, जैसे ही गलत बयानी करने लगे, फौरी तौर पर माइंड में सिग्नल आ जाए कि अल्लाह ताला देख रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए फरमाया था, मन लम यदा कौल ज़ूर वल अमल बिही, जिस इंसान ने झूठ बोलना, अब रोजे और झूठ का आपस में क्या लिंक है, मैं कौल ज़ूर वल अमल ज़ूर, झूठा काम, झूठी बात जिस इंसान ने नहीं छोड़ी, फलैस लिल्लाहि हाजतन अन यदा तआमहु व शराबहु, अल्लाह को उसकी कोई जरूरत नहीं है कि ऐसा इंसान अपना खाना पीना भी छोड़े। क्योंकि रोजे के अमल के अंदर जो बुनियाद थी अल्लाह का तकवा, अल्लाह ताला पर ईमान लाना, उस कोर को स्ट्रोंग करना, जब उस असल मकसद के ऊपर आपने काम ही नहीं किया तो बनावटी तौर पर खाना पीना छोड़ देना, वो अल्लाह सुबहान व तआला को उसकी हाजत ही नहीं है। अल्लाह का असल मकसद हमारे करेक्टर के ऊपर, हमारी करेक्टर बिल्डिंग है, हमारी ज़ात की इस्लाह है, अपनी ज़ात को हमने ठीक करना है। तो मेरे भाइयों,
रमज़ान, रोज़ा, दीन, कुरान, कुरान की तिलावत, ये रातों का क़याम, ये उस वक्त हमारे लिए कारआमद होगा, उस वक्त हमारे लिए बेहतर होगा जब हम अपनी कोर पे काम करेंगे। तो जहाँ पर आपके रमज़ान मुबारक के मुख्तलिफ गोल्स होंगे, अल्लाह ताला आपके उन गोल्स के अंदर, उन अहदाफ के अंदर मज़ीद बरकत अता फरमाए, सदका सदका करने के हवाले से, रात को उठने के हवाले से। आगे आखिरी अशर आने वाला है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें ज़्यादा मेहनत करते थे, रातों को ज़्यादा जागा करते थे। तो वो जागने का मकसद, ज़्यादा इबादत करने का मकसद, भूखा रहने का मकसद, रातों को उठना, क़याम करना, कुरान मजीद की तिलावत करना, उस सब का एक, उसकी एक गरज है, उसका एक आउटकम है, और वो है ईमान के ऊपर काम करना। तो जब आप रोज़ा आप इस ओरिएंटेशन के साथ रखेंगे कि आपका ईमान स्ट्रोंग हो, आपका ईमान मजबूत हो, कुरान की तिलावत इस ओरिएंटेशन और इस नीयत के साथ करेंगे। एक हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुबहानहू व तआला कभी भी गाफिल दिल की दुआ कबूल नहीं करते। एक होता है वो दिल जो अमल करता है नीयत के साथ, इरादे के साथ, तब्दीली के साथ, चेंज के साथ, और एक वो दिल है जो गाफिल है, बस जो अमल कर रहा है लेकिन उसके दिल के अंदर वो इस्तेहजार नहीं है, वो इंटेंशन नहीं है। तो सुनाया फरमाया कि अल्लाह ताला गाफिल दिल की दुआ भी कबूल नहीं करते। अल्लाह ताला कुरान मजीद में दूसरे का फरमाते हैं, ए नबी आप इनको डराएं या ना डराएं, एक ही बराबर है। इनके सामने आयत पढ़े तब्दील फिर भी कोई तब्दीली नहीं, ना पड़े फिर भी कोई तब्दीली नहीं। तो कहीं ऐसा ना हो कि हमारा दिल और हमारी रूह इस तरह से मुर्दा हो जाए कि हम ज़ाहरी एतबार से आमाल तो कर रहे हैं लेकिन हकीकी एतबार से जो उसका असल मकसद, उसकी गरज है, वो हमें हासिल ना हो पाए। तो कोशिश कीजिए जहाँ पर आपके दीगर अहदाफ और दीगर गोल हैं रमज़ान मुबारक के हवाले से, कि आप उसको ईमान की कोर के साथ जोड़ें और कोशिश करें कि आप इस रमज़ान मुबारक में अपने ईमान के ऊपर काम करें और अपने आमाल को ईमान के साथ जोड़ें। और एक टिप आपको मैं दे देता हूं कि कोई एक ऐसी आदत या कोई एक ऐसी चीज़ जो आपकी ज़ात के अंदर है, मिसाल के तौर पे बाज़ दफ़ा लोगों को मसला ये होता है, उनको गुस्सा बहुत आता है, बाज़ दफ़ा लोग जो होते हैं उनकी ज़ुबान का मसला होता है कि वो जब बात करते हैं तो गुस्से के अंदर बाज़ दफ़ा गालियाँ दे देते हैं दूसरों को, या और इस तरह की कोई कोई बुरी आदत जो आपकी ज़ात के अंदर। तो रमज़ान मुबारक में, इस रमज़ान में एटलीस्ट यह हदफ बनाएं कि आपने रोज़े के ज़रिए से वो जो आपकी एंगर मैनेजमेंट है, जो आपका गुस्सा है, आपने उसको ठीक करना है। तो इंटेंशनली जब आप कोशिश करेंगे तो अल्लाह ताला आपको तौफीक भी दे देंगे और अल्लाह सुबहानहू व तआला आपकी सलाह भी फरमा देंगे। किसी की ज़ुबान पाक नहीं है, ज़ुबान से अच्छी बातें नहीं करता, किसी को बुरा भला कहता है, किसी को गालियाँ देता है, तो वो एक गोल सेट कर लिया अपने साथ कि मैंने रोज़े के ज़रिए से अपनी ज़ुबान की सलाह करनी है। देन ये रोज़ा डायरेक्टली आपके अमल के ऊपर असर करेगा, और रोज़े का जो असल मकसद है अल्लाह सुबहानहू व तआला का तकवा, अल्लाह सुबहानहू व तआला के सामने अकाउंटेबल होना, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी, वो इंशाल्लाह आपको हासिल हो गया। देन यू फील कि हर एक एक रोज़े के साथ आप रूहानियत के एक नए चैप्टर की तरफ जाते जा रहे हैं। फिर रोज़ा रखने का भी मज़ा आएगा और नमाज पढ़ने का भी मज़ा आएगा और लंबे क़याम करने का भी मज़ा आएगा और लंबे सजदे करने का भी मज़ा आएगा। और अल्लाह सुबहानहू व तआला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा तौफीक इल्ला बिल्लाहिल अलीजिल अज़ीम।